लोग जा रहे हैं सेल्फी पॉइंट है, है जहाँ से पूरा ये नजर आएगी नीचे तो ये देखिए यहाँ पे सैलानियों की भीड़ है पंद्रह के अवसर पर इतना जबरदस्त लोकेशन है ये सिल्क रूट के अंतिम गांव लेपचा की तरफ जाते टाइम हमें ऐसे छोटे मोटे होटल मिलेंगे जो सैलानियों को खाना पीना उपलब्ध कराने के लिए और इनकी इनकी आजीविका चलती है ये छोटू हम लोगों के लिए बिस्किट लेके आया है दुकान से हम लोगों ने चाय ऑर्डर की है लेपचा रास्ते में अभी जोल खाबो छ एकदम पहाड़ के पीक पे आ जाएंगे चोटी पे पहुंचने वाले हैं यहाँ से बोलते हैं पूरा जंगल दिखाई देता है तो दोस्तों ये भारत भूटान बॉर्डर पे प्राचीन सिल्क रूट पे स्थित गांव लेपचा पहुंच गए हैं नजर आ रहे हैं बिल्डिंग यहाँ की दिखाते हैं आपको वहाँ का नज़ारा ये पहुंच गए हम थोड़ा दूर हो रहे पांच मिनट का रास्ता हो कहाँ कहाँ पे पहाड़ में लोगों ने घर बना रखे हैं हम लोगों का चढ़ाई करते करते सांस फूल चुका है कपड़े पसीने में तर हो चुके हैं और रास्ता है कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहा पहाड़ के लोगों को मानना पड़ेगा उनके जीवित रहने के जज्बे को सलाम ऐसे परिस्थितियों में वो जीवन व्यतीत करते हैं इन जंगलों की रक्षा करते हैं यहाँ पे भी लाइट की व्यवस्था देख के अच्छा लगा तो दोस्तों फाइनली हम लेप आ चुके हैं अभी देखेंगे आप शानदार नज़ारा <tip> <tip> बड बड नै दे नछि जत्तै भनिले ओ पर मुङ मुङले कि दे फाल्दे ठुठो नन्टा ग दा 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 शॉट दा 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 इ टुले जा तिम तर्द आके आके देखा देखा भी नहीं तो, देखा है। पर ना वो दिकार। आए दिकार। वो ना बादल कैसे लटका हुआ है जैसे बर्फ का टुकड़ा लटका हुआ है जमी पे आ चुके बादल इतनी ऊंचाई पे हम लोग आ गए पहाड़ पे तो दोस्तों ये देखिए एक सेल्फी पॉइंट बनाया हुआ है यहाँ बहुत गहरी खाई है जिसके ऊपर ये मजबूत जगह बनाई गई है, है जहाँ से फोटो ले सकते हैं आप बैठ सकते हैं नजारे वहां देख सकते हैं और इसकी गहराई देखिए आप एक बार यहाँ पे आके बहुत ज्यादा गहराई है सामने ऊंचे पहाड़ हैं और ये इलायची की खेती है बड़ी इलायची जिसको मसाला इलायची बोलते हैं कैमरा मैन दिखाई इलायची की खेती ये देखिए इलायची बोलते हैं इसको बड़ी इलायची हम लोग जो मसालों में यूज करते हैं ये पहाड़ों में होती है ऐसे दलान पे काफी दूर तक तो उगी हुई है और ये यहाँ कृषि का मुख्य उत्पाद है काफी महंगी बिकती है फोन पे तो, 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 तो यार आप देखिए हम कैसी जगह खड़े हैं आप कल्पना कीजिए इस चीज को देख के जो हवाई जहाज में बैठने के बाद बादल नजर आते हैं नीचे से वो दृश्य हम लोग पहाड़ पे चढ़ के देख रहे हैं तो आप इसकी ऊंचाई का अंदाजा लगाइए और ये घने जंगल देखिए आप जहाँ बादल भी पहाड़ों से नीचे हैं आसमान और धरती मिलके एक नजर आ रही है और जो आपको पानी के धब्बे नजर आ रहे हैं वो नदियाँ हैं जो इन पहाड़ों से निकल के मैदानी इलाकों में जाती है तो दोस्तों आप देखिए लेपचा जिसकी मैं बात कर रहा था पहुँच चुके हम एकदम सामने हमारे बोला जाता है कि लेपचा में पहुंच के आप पूरा अलीपुर द्वार जिला देख सकते हैं पूरा फॉरेस्ट देख सकते हैं और आपको बता दें कि ये जो लेपचा गांव हम आपको दिखा रहे हैं जहां हम पहुंचे हैं वो भारत का अंतिम गांव है भूठान बॉर्डर पे तो पहुंच चुके हम लेपचा और अविश्वसनीय दृश्य प्राकृतिक नज़ारों का देखिए आप दोस्तों ये है लेपचा में मोनिस्ट्री एकदम पीक पे और आपको यहाँ से स्थानीय लोगों से पता करके बताते हैं कि भूटान कितना किलोमीटर है पहले आपको यहाँ का सराउंडिंग एरिया दिखाता हूँ ओ गॉड इतना सुंदर नज़ारा यही पहाड़ों की खूबसूरती है यही पहचान है इन प्राकृतिक वादियों की देखिए आप दोस्तों आपको दिखाने के लिए हम पाँच से छः किलोमीटर पहाड़ की चढ़ाई करके सत्तर से अस्सी किलोमीटर दूर आ चुके हैं आपको ये नज़ारे दिखाने के लिए ये देखिए उधर उस तरफ उठान उन पहाड़ों के उस तरफ और ये बादल उतरे हुए पहाड़ की चोटियों पे ये देखिए चारों तरफ का नज़ारा दिखाता हूँ आपको ये रास्ते से हम लोग आए थे मतलब होता है कि जितनी बार ये घूमेंगे उतनी बार ये मंत्र हवा में उच्चारण करेंगे ऐसी इनकी मान्यता है इनमें भगवान भगवान बुद्ध के ये मंत्र भरे हुए हैं और सभी बौद्धिस्ट लोग इनको बहुत मानते हैं बुद्धम शरणम गच्छामि। बुद्ध की शरण में जाओ और ये शानदार बाय बाय लेपचा लेपचा का ट्रिप पूरा हो गया सारे दृश्य जो भी यहाँ के अच्छे अच्छे थे वो सारे सीन आपको दिखा दिए सीनरी दिखा दी पहाड़ नदी जंगल बौद्ध मोनेस्ट्री स्थानीय लोगों का जनजीवन संस्कृति सब आप देख चुके हैं तो आप भी आइए घूमने के लिए परिवार को लेके यादगार होने वाला ये ट्रिप और यहाँ पे रुकने की व्यवस्थाएं होम स्टे है और होटल जैसी सारी सुविधाएं हैं तो आइए और इस चीज जगह का आनंद उठाइए गुड बाय